ये बात भारत के हर एक व्यक्ति को पता होना चाहिए कि अगर आपके भी जीन्स का कलर चला जाए तो घबराने कोई बात नहीं है। उसे आप अपने घर पे ही पहले की जैसा जीन्स की कलर ला सकते हो। उसके लिए आपको करना क्या है, जीन्स को पानी में गीला कर लेना और एक बाल्टी में गर्म पानी को डाल देना और उसमें 4 चम्मच नमक को डाल देना है और उसको अच्छे से मिक्स करके ऊपर से कदम का पक्का कलर डाल देना और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना। फिर इसको में जीन्स को डालकर आधे घंटे के लिए घुमाते रहना है। फिर दूसरे बाल्टी में ठंडे पानी को लेकर कदम का डाई फिक्स को डालकर अच्छे से मिक्स कर देना है। फिर इस जीन्स को कपड़े को उसमें डालकर 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। तो आप देखोगे कि आपका जीन्स का कलर पहले जैसा हो जाएगा। तो इस वीडियो को सभी के पास शेयर करके ऐसी जानकारी के लिए फॉलो जरूर कर लेना।